आसंतु नजर पकाइबा आज दिनर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे। प्रथम रही हेडलाइंस। बंगोपसागर में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि 31 जाए प्रबल बर्षिब। फोन पे गूगल पे भली एक्स रे मध्य करि पारिबे ऑनलाइन पेमेंट। एलन मस्क आणुछंती एस्क मनी आप। डाक्तर को माड़ मारी कार काच भांगिले दुर्बृत्त। आसंतु नजर पकाइबा संपूर्ण खबर उपरे। आसंता काली सुधा राज्य को दक्षिण पश्चिम मौसुमीर आगमन हेबो बोली पाणीपाग विज्ञानी कहिसंती। उत्तर पश्चिम और संलग्न पश्चिम केंद्रीय बंगोपसागर उपरे घूर्णिबलय प्रभाव में ओडिशा उपकूलस्थ उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होइछि। एहार प्रभाव में सारा ओडिशा रे मेघुआ पाग जारी रहिबा सह अल्प बहुत वर्षा होइछि। लघुचाप क्षेत्र धीरे धीरे उत्तर दिग को गति करिवो एवं आसंता 24 घंटारे अधिक स्पष्ट रूप नेब। फल 31 तारिख जाए राज्यर विभिन्न जिले में प्रबलरू अति प्रबल वर्षा, बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा, झड़ तोफान हेबार संभावना रही बोली भुवनेश्वर स्थित आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षरु कुहाଯାଇଛି। एहार प्रभाव में ओडिशा रे मौसुमी सक्रिय हेबाकू अनुकूल वातावरण सृष्टि हेबो। अन्य पक्षरे चलित वर्ष दक्षिण पश्चिम मौसुमी वायुर केवल सल आगमन नहीं, एहार प्रभाव में देश में जून मासरे स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षा हेबो। फल देश में सर्वोच्च तापमात्रा नियंत्रण में रहिबो बोली भारतीय पाणीपाग विभाग पक्षरु सांबादिक सम्मेलन में कुहाଯାଇଛି। सूचना मुताबक आसंता जून रे सारा देश में 166.9 मिलीमीटर अधिक वर्षा हेबो, जहाँकि दीर्घ अवधि हार ठारू 108% अधिक। एही आकलन अनुजाई पूर्व भारत में भी जून रे स्वाभाविक ठारू अधिक वर्षार संभावना रही ओडिशा रे मध्य जून रे अधिक वर्षिब बोली आशा करा जाउछि। परवर्ती खबर। टेस्ला मालिक एलन मस्क एबे एक्स रे डिजिटल पेमेंट सर्विस आरंभ करने को जाउछंती। मस्क डिजिटल पेमेंट सर्विस एक्स मनीर आरंभ करिवे। एलन मस्क अनेक समय पेमेंट सर्विस एक्स मनी को टीज करुछंती। एथिपाई तांको कंपनी नेटवर्क इंफ्रास्ट्रक्चर संपूर्ण रूप से प्रस्तुत कर सारी। खूब शीघ्र बीटा टेस्टिंग आरंभ करा जिवो। एक्स पे नाम रे सर्विस आरंभ करने मस्क एक बड़ स्वप्न। एही प्रोजेक्ट को से निजे देखुछंती। मस्क एही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म को एवरीथिंग ऐप रे कन्वर्ट करने को चाहूँगी। एपर्यंत सूचना सामना को आसीथिबा अनुजाई एक्स मनी एक डिजिटल वॉलेट भली काम करिवो। फोन पे गूगल पे एवं पेटीएम भली यूजर्स एथिरे निजर बैंक अकाउंट लिंक करि परिबे। परवर्ती खबर। बालीपाटना गोष्ठी स्वास्थ्य केन्द्र में कार्यरत जड़े डाक्तर को मरणात्मक आक्रमण। डाक्तर निशित रंजन शतपथी को मरणात्मक आक्रमण होइथिबा अभियोग होइछि। 3 जन दुर्बृत्त आक्रमण करने सह कार भंगारुजा करिसेंती। सूचना अनुजाई निमापड़ा सरदेईपुर रास्तार कार रे घर को फेरुथिया बेले बालकाटी बजार ऑटो स्टाण्ड निकट में होइछि आक्रमण। गोटे बाइक रे 3 जन निशाशक्त युवक आसी कार को प्रथमे साइड मारिथिले। डाक्तर निशित तांको गाड़ी धीरे चलाइबा को कही सेठारु घर अभिमुखे जाउथुवा बेले दुर्बृत्त माने डाक्तर कार आगरे बाइक रखी असभ्य भाषा रे गाली गुलज करिबा सह कार काच को बाड़ी भांगी थिले। घटनास्थल में बालकाटी फांडी पुलिस और पीसीआर पहुंची 2 जन को अटक रखिथिया बेले जड़े फेरार होइछि। एने डाक्तर बालकाटी फांडी रे लिखित अभियोग करिया परे पुलिस मामला रुजु करी तदंत जारी रखिछि।